अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मोबाइल आ गया अपने को ओप्पो दे विच न्यू मॉडल ओप्पो A5X 6000 mAh की बिग बैटरी वाला फोन और सी टैप 45 वाट का चार्जर सैड फिंगर च न्यू मॉडल आ गया ग्रे कलर दे विच जस्ट एक्टिव पीस आ। ये सिमा नहीं पाइया, जस्ट एक्टिव आ। किस्तां वाले दोस्त ने लिया के सेल किया वा। डब्बा पैक की कीमत यदी 32,000 रुपया। 6000 mAh का नया मॉडल आ गया ओप्पो दे विच सब तो ज़्यादा बैटरी टाइमिंग देने वाला फोन और इस टाइम अपने को जस्ट एक्टिव पीस मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 25,000 रुपये का। जिन्होंने दोस्तों चाहिए आसी मोबाइल सेंटर पर आके अवे लै सकते।